हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपसे बात करेंगे बेनाड्रिल सिरप के बारे में। बेनाड्रिल सिरप का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा किया जाता है, डॉक्टर्स की ये चॉइस है, बहुत ज़्यादा इसको इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा भी बहुत सारे कफ सिरप पे मेरा वीडियो आप उसको देख सकते हैं, जैसे आस्थाकाइंड है, टोरेक्स है। बेनाड्रिल भी बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है, इसलिए मैंने इस पर भी एक वीडियो बनाना ज़रूरी समझा। सबसे पहले हम बात करेंगे इसके कंपोजिशन के बारे में कि कौन कौन सी इसमें दवाएं हैं। उसके बाद हम बात करेंगे कि इसका सही डोज क्या होता है, यानी कि 2 साल के बच्चे को अगर देना है तो कितना देना है, 5 साल का अगर बच्चा है तो कितना देना है, 12 साल से ऊपर लोगों को कितना लेना है, दिन में कितनी बार आप इसको ले सकते हैं। इन सब चीज़ों पे मैं बात करूंगा। और उसके बाद हम ये बात करेंगे कि कब आपको इसे केयरफुली इस्तेमाल करना है या अपने पेशेंट को कराना है। ठीक है, ये 3-4 पॉइंट हैं जिनको हम इसमें डिस्कस करेंगे और जानेंगे। दोस्तों, सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि इसका कंपोजिशन क्या है। तो इसमें आप देख सकते हैं कि ईच 5 ml कंटेन डाइफेनहाइड्रामाइन हाइड्रोक्लोराइड 14 mg, अमोनियम क्लोराइड 138 mg, इसी तरीके से सोडियम साइट्रेट 57 mg और इथनॉल है 0.26 ml। ये इसमें मेन जो दवाएं हैं। और उसके बाद हम ये बात कर लेते हैं कि इसका सही डोज क्या होता है। दोस्तों, डोज से पहले आप ये जान लें कि अगर किसी को खांसी है, रनिंग नोज़ है, नाक से पानी उसको बह रहा है, बहुत ज़्यादा कंजेशन है सीने में, तो ऐसी कंडीशन में इस सिरप का इस्तेमाल आमतौर से डॉक्टर्स कराते हैं। अब हम डोज पे आते हैं, तो आप इसमें देखिए बिल्कुल क्लियरली मेंशन है, लिखा हुआ है कि नॉट टू बी यूज्ड फॉर चिल्ड्रेन बिलो 2 ईयर्स ऑफ एज विदाउट मेडिकल एडवाइस, यानी कि 2 साल से कम बच्चों में आपको डॉक्टर की सलाह के बाद ही इस सिरप का इस्तेमाल करना है। ये चीज़ इसलिए लिखी गई है क्योंकि आमतौर से लोग बहुत ज़्यादा सेल्फ मेडिकेशन करते हैं, खुद से दवाओं का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन बच्चों में आप कभी भी गलती से भी 2 साल से कम बच्चों में खुद से इस दवा को ना दें, बल्कि डॉक्टर से सलाह करने के बाद लें। आमतौर से जो दवाओं का इस्तेमाल करना है वो डॉक्टर से सलाह करने के बाद ही इस्तेमाल करना है। कभी भी आप अपने लिए भी सेल्फ मेडिकेशन ना करें, बल्कि अच्छे डॉक्टर से ज़रूर मिलें। तो दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं कि 2 to 5 ईयर्स के अगर बच्चे हैं तो उनमें आमतौर से इसको आधा चम्मच यानी कि 2.5 ml दिया जाता है। इसी तरीके से 6 से 12 साल के अगर बच्चे हैं तो उनमें एक चम्मच जो 1 टीस्पून होता है वो 5 ml का होता है। तो 6 से 12 साल के बच्चे में 5 ml। अगर हम ओवर 12 ईयर्स यानी 12 साल से ज़्यादा के बच्चों की बात करें या एडल्ट की बात करें तो उनमें 2 टी स्पूनफुल 10 ml दिन में दिया जा सकता है, यानी कि दो चम्मच 10 ml आपको इसे 12 साल या उससे ज़्यादा लोगों में दिया जा सकता है। डोज टू बी टेकन एवरी 4 आवर, यानी कि हर 4 घंटे में आपको एक डोज लेना है। नॉट टू एक्सीड 12 टीस्पून इन 24 आवर्स, यानी कि 24 घंटे में आपको 12 चम्मच से ज़्यादा इसका इस्तेमाल कभी भी नहीं करना है। कंसल्ट फिजिशियन इफ़ कफिंग परसिस्ट फॉर मोर देन 4 to 5 डेज, यानी कि अगर 4 से 5 दिन आप इसको इस्तेमाल कर लेते हैं, उसके बाद भी आपका खांसी या ऐसी कंडीशन कम नहीं होती है, तो आप वो अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें, उससे फिर दोबारा मिलें और उससे बताएं कि मैं इस सिरप को 5 दिन से इस्तेमाल कर रहा हूँ, लेकिन खांसी मेरी बंद नहीं हो रही है, या मेरी स्नीजिंग जो छींक आ रही है वो बंद नहीं हो रही है। हो सकता है कि आपको कोई दूसरी प्रॉब्लम हो, तो उसको वो सही करे, कोई दूसरी दवा दे और आपको आपकी प्रॉब्लम में आपकी जो भी प्रॉब्लम हो वो सही हो जाए। अब हम ये बात कर लेते हैं दोस्तों, इसमें जो दूसरी चीज़ जानने वाली है वो ये है कि इसमें एक वार्निंग आप देख सकते हैं दी हुई है कि दिस मेडिकेशन मे काज ड्राउजीनेस इन एन ओकेजनल पेशेंट, सच पेशेंट शुड नॉट ड्राइव व्हीकल्स आर ऑपरेट मशीनरी फॉर 4 to 6 आवर आफ्टर टेकिंग द लास्ट डोज, यानी कि इसमें ये मेडिसिन, ये जो दवा है, ये जो सिरप है, वो कुछ पेशेंट में नींद जैसी कंडीशन क्रिएट कर सकता है, क्योंकि इसमें एंटी एलर्जिक मेडिसिन हैं। तो ऐसे पेशेंट इस सिरप को लेने के बाद 4 से 5 घंटे तक बाइक ना चलाएं, कोई गाड़ी ना चलाएं या कोई मशीन ऑपरेट ना करें, ताकि उनको दिक्कत ना हो। यानी कि ये दवा लेने के बाद थोड़ा सा सुस्ती हो सकती है, थोड़ा सा नींद आ सकती है। ऐसी कंडीशन में अगर आप फ़ौरन कोई भी मशीन चलाना शुरू कर देंगे, बाइक चलाना शुरू कर देंगे, तो हो सकता है कि आपको कोई प्रॉब्लम हो जाए। तो ऐसी कंडीशन में आप इस सिरप को 4 घंटा पहले लें, उसके बाद 5-6 घंटा होने के बाद ही आप कोई मशीन चलाएं या कुछ भी करें। दोस्तों, इसमें एक क्वेश्चन भी है कि बगैर मेडिकल सुपरविजन, बगैर डॉक्टर की सलाह के आपको इस दवा का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है। खुद से आपको इस दवा का इस्तेमाल नहीं करना है, बच्चों की पहुंच से इसको आपको दूर रखना है। ये जॉनसन जॉनसन का प्रोडक्ट है, जो एक अच्छी कंपनी है, आप सब लोग इसके बारे में जानते हैं। स्किन के इसके बहुत अच्छे प्रोडक्ट आते हैं। इसकी प्राइस की बात करें, MRP की बात करें तो 50 रुपीज़ का आमतौर से मिल जाता है। आप एक बार एक्सपायरी ज़रूर चेक कर लिया करें किसी भी दवा का सेवन करने से पहले, जिससे इसमें आप देख सकते हैं कि 6/21 यानी कि 6 और 2021 में एक्सपायरी
एक्सपायर है। ये रही जानकारी बेनाड्रिल सिरप के बारे में। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। थैंक्स लॉट, थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।